एक बड़ा कबूतर और गाय पुरानी पटरी पर चॉकलेट का पेड़ लगाते हैं। फिर हर रोज चॉकलेट के पेड़ को पानी देते हैं। फिर पेड़ बड़ा हो जाता है और पेड़ में बहुत सारी चॉकलेट भी लगने लगते हैं। फिर गाय और कबूतर चॉकलेट को खाने लगते हैं। फिर तभी अचानक उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है और कबूतर रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और फिर पेड़ टूटकर नीचे गिर जाता है। तभी वहीं पेड़ कुछ दिनों बाद फिर से उगने लगता है। फिर कबूतर और गाय रोने लगते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।